दोस्तों आज हम लोग जो है आई स्मार्ट 110 का जो है हम लोग टाइमिंग चेंज करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को दिख रहा होगा, इसका टाइमिंग चेंज करने के लिए इसका हेड पूरा खोलना पड़ता है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, इसके अंदर में जो है इस तरह का एक गाइड होता है। इस गाइड की वजह से जो है हम लोग को पूरा इसका हेड जो है यहाँ पर देख सकते हैं खोलना पड़ा टाइमिंग चेंज करने के लिए। अब इस तरह से जो इस गाइड जो है निकल जाएगा और ये आपका टाइमिंग चेन आराम से निकल जाएगा। इस तरह का इसमें गाइड होता है, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये दो टाइमिंग चेन है। इसमें जो है स्प्लेंडर ही वाला ही टाइमिंग चेन लगता है, जो हम लोग रोल ऑन का लगा रहे हैं ओरिजिनल। आप देखिए कैसे इसको लगाना है। पहले जो इस तरह से यहाँ पर चैन को अंदर कर लेना है। बताइएगा। उसके बाद जो है ये इसको आप यहाँ पर इस तरह से दोस्तों इसको बीच में करके इसको यहाँ पर लगा दीजिएगा इस तरह से। अब इसमें जो हम लोग हेड पैकिंग बैठाएंगे और इसका हेडफोन लगाएंगे।